क्या कभी आप ऐसे सिचुएशन में फंसे हो जहां आपको अपने स्मार्टफोन से ऑफलाइन मोड में 4 या 5 GB की फाइल शेयर करनी हो और आपका ब्लूटूथ कुछ ऐसा रिएक्ट कर रहा हो? उफ, वो दर्द भाई, सच बता रहा हूँ, ऐसा लगता है मानो बहुत दूर के कोई रिश्तेदार तुम्हारे घर पहुंचकर बोलें, बेटा एकम करो वेलकम, तुम्हें देने गम पहुंच गए हम। लेकिन गाइस, जैसा कि हम जानते हैं कि जहां प्रॉब्लम होती है वहीं सॉल्यूशन भी होती है, और उसी सॉल्यूशन का नाम है वाईफाई डायरेक्ट, जो कि ब्लूटूथ से 10 गुना ज्यादा तेज है और आपके फाइल्स को मक्खन की स्पीड से ट्रांसफर कर सकता है। इसको यूज करने का प्रोसेस भी जेठालाल की मूंछों की ही तरह बहुत छोटी है, जो शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाती है। बस आपको करना यह है कि जिस भी फाइल को आपको शेयर करना है उसे बस सिलेक्ट करो और शेयर बटन को प्रेस करके शेयर बाय वाईफाई डायरेक्ट कर दो। और हाँ, ध्यान रखना कि जिस स्मार्टफोन में आपको फाइल रिसीव करनी हो उसमें भी वाईफाई ऑप्शन में वाईफाई डायरेक्ट मोड ऑन हो।